अक्सर मैंने सुना है कि लोग कहते हैं कि खालिद सैयद वो होता है जिसकी माँ भी सैयद हो और वालिद भी सैयद हो, तो क्या ये हकीकत है या सिर्फ बाप सैयद हो और वालदा सैयद ना हो तो भी खालिद सैयद होता है? बस इस पे थोड़ी रोशनी फरमाइए, जज़ाकल्लाह खैर। सरकार, वो नस्ब जो है वो बाप से चलता है, लेकिन सैयदों की जो नस्ल चली ना वो बीबी फातिमा से चली, तो ये प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत है। मगर इनके बाद अब जो नस्ल चल रही है तो बेटों से चल रही है, तो इसलिए वो सैयद अगर वालिद है, माँ गैर सैयद है, तब भी वो असली सैयद ही है। असली नकली मिलावट वाला सैयद और इस तरह का कुछ है नहीं, मतलब उस सैयद। सुभान अल्लाह।